नमस्कार दोस्तों, माई सेल्फ प्रोफेसर बलविंदर सिंह. I am working in Shri Baba Masnath Institute of Pharmaceutical Sciences and Research, Baba Masnath University, Astalbhar, Rohtak, Haryana. Today I will give my presentation on cough expectorants and antitussives. I am very thankful to my son Mr. Ashish Saini for typesetting and media recording of this presentation. Cough. Cough is a protective reflex in which there is forceful expulsion of foreign body from the windpipe. कफ क्या है? कफ एक खांसी है जिसमें अगर हमारे खाने की नली से कुछ खाना जो है विंड पाइप में चले जाए या धुआं है, डस्ट है जिससे एलर्जी हो, तो उस केस में जो है बॉडी जो है एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है, बॉडी जो है खांसी करती है. जो हमारी इंटरकोस्टल मसल्स हैं चेस्ट में, लंग्स की जो मसल्स हैं, जो डायफ्राम है, ये सारा जो है कॉन्ट्रैक्ट करके जो है फॉरेन बॉडी को बाहर निकालने की कोशिश करता है. वो फॉरेन बॉडी कोई फॉरेन बॉडी भी हो सकती है, धूल मिट्टी के कण भी हो सकते हैं और बलगम भी हो सकती है. तो ये जो है हमारी खांसी है. खांसी जो है बेसिकली दो टाइप्स की होती है. वन इज़ प्रोडक्टिव कफ, सेकेंड इज़ ड्राई कफ. प्रोडक्टिव कफ को हम वेट कफ भी कहते हैं और ड्राई कफ को हम स्मोकर्स कफ भी कहते हैं. प्रोडक्टिव कफ में पर्सन विल कफ, स्पूटम विल कम आउट. बलगम जो है खांसी करता है तो वो बलगम बाहर आती है, इसलिए इसको हम बलगमी खांसी भी कहते हैं. बलगम आ रही है तो जो है बाहर निकल रही है तो वो वेट है, तो इसलिए वेट कफ भी कहते हैं. ड्राई कफ जो है वो सूखी खांसी है. पर्सन कफ हार्ड बट नथिंग कम्स आउट. इट इज़ बेसिकली जो है जब एलर्जी टू सम फॉरेन जो है कोई मतलब धुआं से हो सकती है, डस्ट से हो सकती है, एलर्जी होती है. ये मैसेज जो है जब ब्रेन में जाता है तो ब्रेन में जो कफ सेंटर है वहाँ पे जो है वहाँ से फिर मैसेज आएगा कि भाई जो है एलर्जी हो रही है, तो पर्सन विल कफ. तो सूखी खांसी है पर जो है मोस्ट कॉमनली सीन इन द स्मोकर्स, जो बीड़ी सिगरेट या हुक्का वगैरह पीते हैं. तो वो 30-40 की उम्र तक आते आते जो है वो सारी रात जो है वो खांसी करते रहते हैं, बट नथिंग कम्स आउट. सूखी खांसी है, एलर्जिक कफ है. कमिंग टू द ट्रीटमेंट पार्ट, सबसे पहले प्रोडक्टिव कफ की ट्रीटमेंट. इसमें हम जो है ड्रग्स यूज़ करते हैं, एक्सपेक्टोरेंट्स. एज द नेम इट सेल्फ इज सेल्फ एक्सप्लेनेटरी. एक्सपेक्टोरेंट्स आर द ड्रग्स विच एक्सपेल्स द थिक एंड स्टिकी म्यूकस from the respiratory tract, expel out the sputum, so the name expectorant. In expectorants category we have the two category of drugs. One is the mucolytics, second is the directly acting secretion enhancers. Mucolytics are the drugs like bromhexin, carbocysteine, ambroxol. Directly acting secretion enhancers we have the guaifenesin, Visaka, ammonium chloride, potassium citrate, potassium iodide, like that. जो म्यूकोलाइटिक्स हैं फर्स्ट कैटेगरी जो है उसमें एज द नेम इज म्यूको मतलब म्यूकस, लाइटिक मतलब विच विल ब्रेक और ब्रिंग द लाइसिस ऑफ द म्यूकस. म्यूकस को अगर हम माइक्रोस्कोपिकली एग्जामिन करें तो इट इज़ बेसिकली ए म्यूको पॉलीसेक्राइड फाइबर्स. एक जाले की तरह बना हुआ है, वो होता है मैश टाइप की स्ट्रक्चर है. उसको जो म्यूकोपॉलीसेक्राइड फाइबर्स हैं उसको ब्रेक कर देते हैं ये म्यूकोलाइटिक्स, यानी कि उसको डीपॉलीमराइज कर देते हैं. ब्रोमेक्सिन है जैसे, इट रिलीजेस जो है लिबरेट करती है लाइसोसोमल एंजाइम्स को जो उसको ब्रेक करते हैं म्यूकोपॉलीसेक्राइड फाइबर्स को. जो कार्बोसिस्टीन है या स्टाइलसिस्टीन है, ये जो है जो म्यूकोप्रोटीन्स है, म्यूकस में जो म्यूकोप्रोटीन्स हैं उसके जो डाइसल्फाइड बॉन्ड्स है उसको ब्रेक करते हैं, जिसकी वजह से वो उसका जो गाढ़ापन है, उसका जो चिपचिपापन है वो कम हो जाता है. और जो पर्सन जब खांसी करता है तो कफ करता है तो वो इजीली बॉडी से बाहर आ जाते हैं, विंड पाइप से बाहर आ जाते हैं. एम्ब्रोक्सोल जो है वो डेरिवेटिव है, सब मेटाबोलाइट है ब्रोमेक्सिन का. सेम एक्शन है, म्यूकोलाइटिक एक्शन सिमिलर टू ब्रोमेक्सिन. इन सभी ड्रग्स में जो है एक जो मेजर इफेक्ट है जीआई डिस्टर्बेंसेस है, और जो जिस पेशेंट को पेप्टिक अल्सर हो उस पेशेंट को ये म्यूकोलाइटिक्स ध्यान से देने चाहिए.
देन डायरेक्टली एक्टिंग सिक्रीशन एनहांसर्स में ये जो ड्रग्स हैं ये दे हैव द सॉल्ट एक्शन, ये बाय देयर, जैसे अमोनियम सॉल्ट है, पोटाशियम सॉल्ट्स हैं, तो ये जो ड्रग्स हैं बाय देयर सॉल्ट एक्शन दे इंक्रीज द ब्रोंकियल सिक्रीशंस। तो पहले थोड़ा सा म्यूकस था, बेलगम थी, वो गाढ़ी थी, चिपचिपी थी, जब वो म्यूकस सिक्रीशन बढ़ जाएगी तो वो आराम से वो पतला हो जाएगा, और जो है विंड पाइप से जैसे ही पर्सन खांसी करेगा तो कम फोर्स के साथ ही, कम जोर लगाने से ही जो बलगम है वो बाहर निकल जाएगी। इसमें जो मेजर साइड इफ़ेक्ट है ये है कि मुंह में जो है थोड़ा सा सॉल्टपन रहता है। देन जैसे अमोनियम सॉल्ट है वो थोड़ा सा नॉजिएटिंग सी फीलिंग होती है। नहीं तो जो है ये दे आर द माइल्ड एक्शन डायरेक्टली एक्टिंग सिक्रीशन एनहांसर्स जो है। स्ट्रॉन्ग एक्शन के लिए वी हैव द म्यूकोलाइटिक्स, वेरी इफेक्टिव एक्सपेक्टोरेंट्स। ये जो है टैबलेट और सिरप दोनों के फॉर्म में अवेलेबल रहते हैं म्यूकोलाइटिक्स, और जो डायरेक्टली एक्टिंग सिक्रीशन एनहांसर्स हैं ये अपना जो है सिरप्स में डलते हैं। इसमें जैसे विसाका है या गुआइफेनिसिन है, ये जो है कफ सिरप्स के रूप में अवेलेबल रहते हैं। ये जो कफ सिरप है इसको अगर हम थोड़ा माइल्ड जो है हॉट वाटर के साथ अगर उसको ले तो रिजल्ट्स जो है बेटर देखने को मिलते हैं, यानी कि गुनगुने पानी के साथ अगर इनको हम ले तो इफेक्ट्स आर बेटर। Then we have the next is the antitussives. Antitussives are the drugs जो कि ड्राई कफ के लिए यूज़ किए जाते हैं, ड्राई कफ के लिए सूखी खांसी में यूज़ करते हैं। सूखी खांसी में देखो दो फैक्टर्स हैं मेन। एक तो है कि किसी चीज़ से एलर्जी हो सकती है, जैसे स्मोकर्स स्मोकिंग करते हैं जो लोग तो धुएं से हो सकती है, किसी को डर्ट से हो सकती है, किसी को मतलब धूल मिट्टी की वजह से हो सकती है, किसी को और किसी वजह से हो सकती है। तो एक तो ये है। दूसरा ये जो जिस चीज़ से भी एलर्जी है वो उसका मैसेज जाता है कफ सेंटर पे, सेंट्रल नर्वस सिस्टम में, तो उस कफ सेंटर के ऊपर या तो हम एक्शन दिखाएं या हम एंटी एलर्जिक एक्शन दिखाएं। तो अकॉर्डिंगली वी हैव द कैटेगरी ऑफ ड्रग्स लाइक एंटीहिस्टामिन्स, CPM, प्रोमिथाजीन, डाइफेनहाइड्रामिन, विच हैव द एंटी एलर्जिक एक्शन। एंड जो कफ सेंटर पे एक्ट करते हैं उसमें हमारे नॉन ओपियोइड्स एंड ओपियोइड्स हैं। नॉन ओपियोइड्स में डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन, नोस्कापिन, और ओपियोइड्स में कोडीन और फॉलकोडीन। जो एंटीहिस्टामिन है वो बेसिकली दे आर द हिस्टामिन टाइप H1 रिसेप्टर एंटागोनिस्ट। तो जो हिस्टामिन है जो एलर्जी में जो रिलीज़ होता है हिस्टामिन, वो जो है अपने रिसेप्टर के साथ कंबाइन नहीं हुआ तो वो जो इफ़ेक्ट है जो कफ है वो जो है सप्रेस होगा। तो ये ड्रग्स जो है माइल्ड है, एक्शन इनका माइल्ड है। दे डू नॉट हैव एनी एक्शन ऑन द कफ सेंटर, सिर्फ जो है पेरिफेरल एक्शन है। जो नॉन ओपियोइड्स एंड ओपियोइड्स हैं दे विल एक्ट, सेंट्रल एक्शन रहता है। ये जो है कफ सेंटर जो है उसके थ्रेशोल्ड को इंक्रीज कर देते हैं, रेज कर देते हैं, जिसकी वजह से जो है इन स्पाइट ऑफ प्रेजेंस ऑफ जो एलर्जिन है वो उनकी मौजूदगी में भी जो है कफ सेंटर जो है वो एक्टिवेट नहीं होता, तो जो है पर्सन विल नॉट कफ। और जो इसमें है नॉन ओपियोइड्स हैं, ड्रग्स लाइक डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन है, इट इज़ वेरी इफेक्टिव ड्रग। इट इज़ बेसिकली एक सिंथेटिक सेंट्रल एन मिथाइल डी एस्पार्टेट रिसेप्टर एंटागोनिस्ट है। इसमें दो आइसोमर होते हैं, एक डी आइसोमर होता है जो कि एंटीटसिव एक्शन होता है, और जो एल आइसोमर है उसका एनाल्जेसिक इफेक्ट होता है। इसमें से हम जो है कफ के लिए हम जो है डी आइसोमर को यूज़ करते हैं। इसमें जो है आपका नोस्कापिन है। नोस्कापिन है एक ओपियम एल्कलॉइड का जो है उस सीरीज़ का है, बेंजो आइसोक्विनोलिन सीरीज़ का जो है ओपियम एल्कलॉइड है। ये कफ सेंटर पे इसका एक्शन है, लेकिन ये जो है इसका कोई नार्कोटिक एनाल्जेसिक या जो एडिक्शन लायबिलिटी वाला जो प्रॉपर्टी है वो नहीं होती इसमें। असर जो है वो कोडीन के बराबर होता है, बट इट इज़ जो है मतलब जो मेजर साइड इफ़ेक्ट है ओपियोइड्स का, एडिक्शन लायबिलिटी, वो चीज़ जो है इसमें नहीं मिलती। देन वी हैव द ओपियोइड्स जिसमें कोडीन और फॉलकोडीन है। कोडीन जो है वो ओपियम एल्कलॉइड है, लेकिन इसमें जो है कफ सेंटर के लिए एक मतलब स्पेसिफिक एक्शन होता है जो कि स्पेसिफिकली सप्रेस द कफ सेंटर, और एडिक्शन लायबिलिटी नहीं है जैसे कि मॉर्फिन में होती है। देन जो कोडीन है उसका एक्शन 6 घंटे तक रहता है। देन वी हैव द फॉलकोडीन जो कि इसमें भी एडिक्शन लायबिलिटी नहीं होती।
कोई एनाल्जेसिक एक्शन नहीं होता, लेकिन जो है एफिकेसी कोडीन के बराबर होती है। एक्शन 6 घंटे की जगह 12 घंटे का होता है। फोल्कोडीन जो है एक्ट्स फॉर 12 घंटे के लिए अपना एक्शन दिखाता है। इनमें जो है कॉन्स्टिपेशन जो है वो कई बार जो है साइड इफेक्ट आता है, जो कि कॉन्स्टिपेशन का साइड इफेक्ट है। लास्ट है हमारा फेरेंजियल डिमल्सेंट्स। ये जो है किसी कफ को ठीक नहीं करते, बट लेकिन दे हैव ए सूदिंग इफेक्ट। जो खराश हो जाती है, जो खांसी करते हुए खराश होती है, गले में इरिटेटिंग जो फीलिंग होती है, उसको ये सूद करते हैं। इसमें हमारी ड्रग्स आती है, मेंथोल है, लिकोरिस है, इनकी कफ ड्रॉप्स आती हैं, लोजेंजेस आती हैं, चूसने वाली गोली आती है जो मुंह में रख के चूसते हैं, उससे जो है पर्सन विल हैव ए कूलिंग इफेक्ट। लिकोरिस जो है वो मुलेठी है, जो है जो कि यूज़ की जाती है एज ए कफ ड्रॉप्स या लोजेंजेस के रूप में। सो दैट्स ऑल अबाउट कफ एक्सपेक्टोरेंट्स एंड एंटीटसिव्स। If you have any query, you can feel free to ask me. My mobile number is there, email ID is there. And I once again thankful to you for listening to my presentation. And I am also thankful to my son, Mr. Ashish Saini, for typesetting and media recording of this presentation. Thank you very much. Good day.